السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة محترم حضرات یہ سیرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر سلسلے وار پروگرام چل رہا تھا اور آج اس کا جو ہے وہ 40th درس ہے. ہم تھوڑا سا آپ کو پیچھے لے جا کر کے جوڑ دیں تاکہ آپ کنیکٹ ہو جائیں کہ ہم نے آپ کو کہاں چھوڑا ہے اور ہم اس کے بعد انشاءاللہ آگے گفتگو کریں گے. ہم نے اس پورے پروگرام میں دو چیزوں کا خاص خیال کیا ہے. ایک تو یہ ہے کہ پوری زندگی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخی لحاظ سے ایک ہجرت، دو ہجرت، تین ہجرت اور اس طریقے سے 10 مدینے کے 10 سال اور پھر ادھر مکے کے 13 سال سن وائز چلتے جائیں. اور دوسری اس میں کوشش یہ ہے کہ جو معاشرتی پہلو ہے، سوشل لائف جسے آپ کہتے ہیں، اس سوشل لائف میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری زندگی کو انہوں نے کس طریقے سے گائیڈ کیا ہے، ہم اپنی زندگی کیسے گزار رہے ہیں. ویسے تو زندگی کا کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو ہدایت نہیں فرمائی ہو. اگر ہم سب شعبے پہ بات کریں گے تو لوگوں نے 40-40 جلدیں کتاب لکھی ہیں، تو یہ 2-4 سال بھی پروگرام چلتا رہے تو کوئی فرق پڑتا نہیں ہے. تو ہم کوشش یہ کریں گے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ان باتوں کا بھی ہم ذکر کرتے جائیں. تو اس طریقے سے ہم پیچھے جو ذکر کر چکے ہیں وہ سن 3 ہجری اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آنے کے بعد تیسرے سال تک کا ذکر کیا ہے. اور اس ذکر میں جس چیز کو ہم نے جہاں پر بات آپ سے ختم کی تھی وہ یہ تھا کہ جنگ احد ہوئی ہے اور اس کے کیا نتائج برآمد ہوئے ہیں، یہاں تک بات ہوئی ہے. کیونکہ جب مدینہ آپ آئے تو بڑے چھوٹے سے 2 قسم کے ہتھیار استعمال کیے گئے. آپ نے صحابہ کو عام ہدایت دی کہ دیکھو مدینہ تم لوگ جا رہے ہو، اور مصعب بن نمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو سب سے پہلے وہاں کے مبلغ ہیں، ان سے کہا کہ لوگوں کے سامنے سلام کو عام کرو اور کھانا کھلاؤ، پارٹیاں کرو. ہم نے اس پر ایک گفتگو آپ سے کی ہے کہ کھانا کی جو بات کی گئی ہے اس میں رسول اکرم کا طریقہ کیا تھا، یہ بات بھی ہم نے کی ہے. انشاءاللہ زندگی تیرے ایک رہی تو کل ہم اس پر دوسرے پہلو پر بھی گفتگو کریں گے کہ وہ سلام، اس کے پیچھے کیا فلسفہ تھا کہ اتنی بڑی مہم کو سر کرنے کے لیے یہ چھوٹے سے 2 ہتھیار استعمال کیے گئے. آج ہم جو بات بتا رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے جو اہم اور خطرناک قسم کے سال ہیں، اس میں سے ایک سال جو ہے وہ حضور کی ہجرت کے بعد کا 4th سال ہے. ہوا یہ ہے کہ بدر میں جب مسلمانوں کو اللہ نے بڑی بھاری جیت عطا فرمائی تو علاقے میں اس کی ایک ہنک بیٹھ گئی کہ صاحب اب ان سے جو ہے وہ پنجہ ملانا سب کے بس کی بات نہیں ہے. کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ مدینہ کے سارے سردار سوائے 2 کو چھوڑ کر سب جنگ بدر میں ختم ہو گئے. ایک ابو لہب بچ گئے اور دوسرے جو ہے ابو سفیان بچ گئے. بقیہ کوئی بھی جتنے بھی سردار آئے تھے اوپر سے لے کے نیچے تک کوئی بچ کر واپس نہیں گیا. اس کی وجہ سے پورے اطراف میں ایک ہنک بیٹھ گئی کہ صاحب یہ جو ہے 2 طریقے سے طاقت کے لحاظ سے بھی، اور یہ بھی ہو گیا کہ صاحب ان کے ساتھ اللہ کا سپورٹ ہے، ورنہ ایک چھوٹی سی ٹکڑی جو ہے وہ قریش کو جو ہے جس طریقے سے دانت کھٹے کر دیے انہوں نے، یہ دیکھنے میں ایسا نہیں ہونا چاہیے. جب قریش نے اس کا بدلہ لیا جنگ احد کی شکل میں، جنگ احد ایک ایسی جنگ ہوئی کہ جنگ بدر کی جو ہنک بیٹھی ہوئی تھی وہ ختم ہو گئی.
क्योंकि आपको मालूम है मुसलमान अपने आप को पूरा ये नहीं महसूस कर पाए कि मैं जंगारा हूं, कुफार भी ये नहीं महसूस कर सके कि हम जंग जीते हैं। अबुल कलाम आजाद ने इस पर अजीब व गरीब तबसरा किया है कि यह अजीब बात है कि जब अबू सुफियान को पूरी तरीके से ये मालूम हो गया कि साहब हमने इनके इतने लोगों को मार दिया है और जंग हमारे कंट्रोल में आ गई, उसके बाद भी भागकर जाने की और बगैर किसी इस्लाम के या मुसलमानों को एकदम से खत्म करने की कोई प्लानिंग उसने नहीं बनाई, और जब वहां से चला गया और जाने के तकरीबन 15 किलोमीटर के बाद जब उसने खेमा गाड़ा तो उसने दिमाग में ये बात आई कि ये तो अजीब तरह की जंग हुई, ना हमारे हक में हुई ना उनके हक में हुई, और कहने को यह भी हुआ कि जंग भी हो गई तो ऐसा है कि पलटकर पूरा मामला खत्म कर दिया जाए। ये उसके दिमाग में बाद में बात आई अबू सुफियान के। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको बताया था कि वो एक सहाबा की इज्तिहादी गलती की वजह से ये मामला सारा पेश आया था। उसके बाद मुसलमान अंदर से जब हुजूर के बारे में ये इत्तला मिल गई कि अल्लाह के रसूल हयात है तो मुसलमानों में जान दौड़ गई, और जब उन्होंने दोबारा अटैक किया तो फिर कुफार जो है वो ठहर नहीं सके। जब हुजूर को ये इत्तला मिली कि 15 किलोमीटर दूर से फिर अबू सुफियान रिटर्निंग का प्रोग्राम बना रहा है तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोचा कबल इसके कि वो पलटे हम अब उनके करीब पहुंचते हैं। हुजूर ने दूसरे दिन ही ये ऐलान कर दिया कि हम चल के वहां पर हमला करेंगे। अबू सुफियान को एक बड़े मुखलिस आदमी ने मशवरा दिया, देखो ये कुछ तुम्हारी हुस्ने तदबीर नहीं बल्कि उनकी इज्तिहादी गलती से तुम उनके ऊपर हावी आ गए हो, खैरियत यह है कि तुम मक्का वापस हो जाओ, अगर तुमने दोबारा इरादा किया तो जंगे बदर वाला नक्शा फिर पलट सकता है, लिहाजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप ऐसा नहीं उकसावे कि वो आकर हमला कर दें और अब उनकी पोजीशन वो नहीं रही है जो आपने मैदान में देखी है, फिर उनके अंदर स्पिरिट दौड़ गई है। बहरहाल अबू सुफियान को समझ में आ गई बात और वो मदीने की तरफ रुख करने के बजाय मक्का वापस हो गया। लेकिन ये एक फितरी चीज है कि अतराफ में इसके असरात जो जंगे बदर की वजह से वाक़ हुए थे वो खत्म हुए। दो वजह थी, एक तो हालात थे, दूसरे जो तबका इनके साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुनाफिकों का लगा हुआ था वो उन्होंने इसको बहुत बढ़ा चढ़ा करके अतराफ में फैलाना शुरू किया कि अब मामला खत्म है, बस एक आध मरता और मामला होगा ये सब खत्म हो जाएंगे। तो वो जो करीब के कबीले वाले लोग थे उन लोगों ने क्या किया कि अब प्लानिंग की कि इस्लाम के खिलाफ दोबारा साजिश रची जाए। उसमें से तीन प्लानिंग का हम जिक्र करेंगे आज कि कैसी प्लानिंग की गई और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस प्लानिंग को कैसे तोड़ा। ये तो अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र था कि एक ऐसी जात के हाथ में कयादत थी कि जो इन तमाम बारीकियों पर जबरदस्त नजर रखे हुए थी। सिर्फ उस दात का मकसद ये नहीं था कि हम छू मंतर करके मामले को हल करेंगे, नहीं, बल्कि सारी तदबीरें अख्तियार करके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पर भरोसा करके मामला कर रहे थे। हर हाल में अल्लाह पर भरोसा कंप्लीट था लेकिन तदबीर में कोई कमी नहीं हो रही थी, और यह इसलिए किया था आपने कि आने वाले दिनों में जब दावत का काम चालू होगा तो दावत के काम करने वालों को हमेशा तदबीर का पूरा अख्तियार करना चाहिए। काम अल्लाह का है, काम अल्लाह के लिए किया जा रहा है, हमारे सिपुर्द किया गया है, लेकिन ये सिपुर्दगी का मतलब यह है कि हम जब दावत का काम करें तो सारी वो तदबीर अख्तियार करें जैसे अपने किसी फायदे के लिए हम तदबीरें अख्तियार करते हैं। एक जुमला मैं आपको तशरीह कर देता हूं। अभी हमको किसी से कर्ज लेना है, हम जाते हैं भाई साहब अस्सलाम वालेकुम, खैरियत है, बच्चे ठीक हैं और सब अच्छा है, 10-5 मिनट बात करके बोलते हैं भाई मैं एक जरूरत से आपके पास आया हूं और मुझे मालूम है कि हमारी दूसरी जगह जरूरत पूरी नहीं होती, सारी पहले गुफ्तगू करके फिर अपनी बात रखते हैं, अपने अंदर जितने गट्स होते हैं पैसा हासिल करने के सब इस्तेमाल करते हैं, अच्छी जबान इस्तेमाल करते हैं, चेहरा जो है वो बड़ा मासूम बना लेते हैं,
क्यों? क्योंकि हमको जाती फायदा हासिल करना। ऐसे ही दावत के काम के लिए भी हमको सारे अपने गट इस्तेमाल करने हैं। जैसे हम अपने जाती मफाद के लिए अपने गट इस्तेमाल करते हैं, जो सलाहियत जिसके अंदर भी मौजूद है उसको दावत के काम में उस सलाहियत को इस्तेमाल करना चाहिए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम लोगों को ये तालीम दी कि तदबीर पूरी अख्तियार करें, उसके बाद भरोसा रब के दात पर रखें और इंशाल्लाह। देखें, हमारा तो एक ऐसा बिजनेस है, इस्लाम की तबलीग एक ऐसा बिजनेस है जिसमें लॉस के कोई चांस नहीं है। अगर हम कामयाब हो गए तो भी, नाकाम हो गए तो भी, क्योंकि ये तो दुनिया के ताजिरों की बात होती है। एक सेल्समैन अगर वो अपने मालिक से कहे कि मैंने आज बड़े कस्टमर डील किए हैं लेकिन खरीदा किसी ने नहीं है, तो मालिक बोलेगा कि आप फेल हैं। अल्लाह के यहां क्या है कि तुमने कितने कस्टमर डील किए हैं, खरीदने से कोई बहस नहीं। वो खरीदने की जहां पॉइंट आता है वो रिमोट रब के हाथ में है। वो कहता है इन्नका ला तहदी मन अहबबता, कि आप जिसको चाहें हिदायत मिल जाए, ये कोई जरूरी नहीं, रिमोट हमारे हाथ में है। हम जब रिमोट ऑन करते हैं तभी मामला बनता है। लिहाजा तुम्हारा काम कोशिश करना है, तुम्हारा काम नतीजे, क्योंकि तुम्हारा सवाब भी नतीजे पर डिपेंड नहीं है। कुरान मजीद दूसरी जगह कहता है वान नसायहु सौफ युरा, कि हर आदमी कयामत में अपनी कोशिश को देखेगा, रिजल्ट को नहीं देखेगा। तो ये एक ऐसा धंधा है जिसमें नुकसान के कोई चांस नहीं है। बहरहाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम संचार हिजरी शुरू होती है, 2-3 महीने के बाद की बात है कि बनू असद एक कबीला था। जब इसको मालूम हुआ कि इनके पैर उखड़े हैं तो 150-200 आदमियों ने मिल करके ये इरादा किया कि हमारे 150-200 आदमी भी मदीने पर हमला करने के लिए काफी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात लीक कर गई, अभी ये तैयारी में ही थे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बात लीक कर गई। और आपको बता दिया हूं, दो तरीके से बात लीक होती थी। एक तो आपका जो सीआईडी डिपार्टमेंट था वो बड़ा ही एक्टिव था, आदमी को देख करके समझ लेता था कि किस रुख पर बंदा जा रहा है, वो डिपार्टमेंट। और अगर वो डिपार्टमेंट जब फेल हो जाता था तो जिब्रील का डिपार्टमेंट लगा हुआ था। क्योंकि यही बात है कि इंसान इंसान ही है, कितना भी हम होशियार हो जाएं उसके बावजूद भी देखिए कितने बड़े बड़े सिक्योरिटी लगी रहती है जिनको हम धमाका करना कर दे रहे हैं। सारी सिक्योरिटी सब कुछ क्या होती है, फेल हो जाती है। अब दूसरी सिक्योरिटी अगर साथ में रहे तो कोई बम धमाका नहीं हो सकता। तो अल्लाह के रसूल के साथ दूसरी सिक्योरिटी लगी हुई थी, तो अल्लाह के रसूल को या तो सीआईडी वाले बता देते थे आपके डिपार्टमेंट के, अल्लाह के रसूल ये मामला हुआ है, और या जिब्रील अलैहिस्सलाम आकर बता देते थे। बताना ये चाहता हूं कि जो लोग ये समझते हैं अल्लाह के रसूल सब कुछ खुद से जानते थे, ये बात सही नहीं। अल्लाह के रसूल जानते बहुत कुछ हैं लेकिन उसके बताने के बाद ही जानते हैं। हम अल्लाह के रसूल के इल्म की बाउंड्री नहीं खींच सकते कि कितना जानते हैं। जो अगर खींचता है वो भी बेवकूफ है। लेकिन जितना जानते हैं वो किसके ऊपर वाले के बताने के बाद ही जानते हैं, अपने इंडिविजुअली तौर पर जान नहीं सकते हैं। बहरहाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह इत्तला मिली कि 150-200 आदमी अभी ये तैयारी कर रहे हैं, थतात और इकट्ठा कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल सुबह के टाइम पर कब लिख के कि ये अभी इकट्ठा करें, अल्लाह के रसूल पहुंच गए। अब ये तो तैयारी अभी इनके तो 2-4 हफ्ते के बाद प्रोग्राम था, सारा टीम काम करके। और यहां तो मुजाहिदीन तैयार बैठे थे, अल्लाह के रसूल ने फजर के बाद ऐलान कर दिया कि निकलना है। एक तकरीबन 150-200 आदमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को भेजा, खुद नहीं गए। ये भी एक तदबीर होती है, अगर आप हर जगह जाएंगे तो पता चलता है कि हमको बड़ा आपने अहम समझा है, तभी तो आप खुद सिपे सालार की हैसियत से आ रहे हैं। लिहाजा एक अल्लाह के रसूल जहां देखते थे कि मामला बहुत संगीन है वहां पर तो आप खुद जाते थे, और जहां नहीं जानते थे कि इनके ऊपर ये भी हनक बैठानी है कि हमारे सहाबा तुम्हारे लिए निपटने के लिए काफी हैं, जरूरी नहीं कि मैं हर जगह मौजूद रहूं। ये सब जंगी चालें होती हैं। अल्लाह के रसूल उस चाल के तहत एक सहाबी को भेजा
वो पहुंच गए, ये बेचारे एकदम हवास इनके भागता हो गए छोड़ करके, ये लोग भगे। तो इनके पास जो जानवर वानवर था वो सब उठा लाए और एक दो ढाई घंटे के अंदर ये लोग मदीना पहुंच गए और सारे जितने जानवर ऊंट बकरी जो कुछ भी थी सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ला करके आए और ला करके अल्लाह के रसूल ने गनीमत के तौर पर तकसीम कर दिया। और वो जो बंदा सीआईडी वाला था उसको स्पेशल कुछ दिया गया। तो ये एक साजिश थी जिसको मिनटों में निपटा गया। असल में दुश्मन को कभी भी कमजोर नहीं समझना चाहिए, ये एक बड़ा मुहावरा है। दुश्मन को हमेशा अपने से क्या समझना चाहिए, स्ट्रांग। अल्लाह के रसूल हमेशा इस बात को ध्यान में रखते थे कि छोटा आदमी भी इस्लाम के लिए क्या है, अगर दुश्मन है तो खतरा पैदा कर सकता है, उसके बावजूद भी चूक होने के पूरे चांसेस हैं। चूक अल्लाह क्यों कराता है? अगर चूक कहीं ना हो पूरी लाइफ में तो बंदा कंफ्यूज हो सकता है कि साहब ये भी खुदा है, इससे चूक हुई नहीं। वो चूक करा करके बंदे को बताना चाहता है कि देखो हैं ये नबी ही, ये खुदा नहीं है। दो कबीले के लोग अजल और रफा, ये दूसरा वाक्य बयान कर, अजल और रफा ये दो कबीले वाले प्लानिंग के साथ आए कि इनकी जो दावत के खास खास लोग हैं जो बहुत एक्टिव हैं, इन्होंने कहा अल्लाह के रसूल हमारे कबीले वाले लोग जो हैं वो इस्लाम कबूल करना चाहते हैं, कुछ लोग करीब करीब हैं, अगर आप अपने अच्छे लोगों को जो बड़ी अच्छी बात कर सकते हो, लोगों को समझा सकते हो, अगर आप उनको हमारे साथ भेज देना तो हम लोग वहां पर दीन का काम काफी कर सकते हैं। एक आदमी के ऊपर दावत अल्लाह के ऊपर जुनून की कैफियत में था, जरा से भी चांसेस होते थे तो आप उसको जाया नहीं होने देते थे। अल्लाह के रसूल इनकी चाल को समझ नहीं सके, इन्होंने आकर के अल्लाह के रसूल से कहा, अल्लाह के रसूल ने 10 सिलेक्टेड आदमियों को सहाबा को भेजा कि ये जिनको लेकर के जाओ ये तुमको दीन की दावत जो भी है समझाएंगे, नमाज रोजा हज ज़कात सब कुछ बताएंगे आपको। इसमें से बाद लोगों का ख्याल है कि 7 थे, बाद लोगों का 10 है, बुखारी की रवायत 10 की है कि 10 आदमी थे। ये थोड़ी दूर पर ही गए थे कि इनकी जो असल प्लानिंग थी कि इन लोगों को कैद कर लेना है 10 को, और कैद करके मक्के में ले जा करके इनको हवाले कर देना है कि इन लोगों ने तुमको जो है जंग बदर में तुम्हारे लोगों को मारा है, तुम अपना बदला इनसे ले लो, जब वो उनको खरीदना चाहेंगे तो पैसा कर लेंगे। इस प्लानिंग से ये 10 आदमियों को ये लेकर के निकले। तो हुज़ैल कबीला, अच्छा इनकी इतनी हिम्मत ये रही थी क्योंकि ये दो ही आदमी थे, दो आदमी 10 आदमी का कुछ नहीं कर सकते, और वो भी सहाबा। तो ये लोग रजी एक चश्मा था वहां पहुंचे तो वहां पर हुज़ैल एक कबीला था जो पहले से इस्लाम के खिलाफ था, उनसे इन लोगों ने साजिश की कि देखो पैसा कमाने का एक बेहतरीन दर, ये 10 आदमी हमारे साथ हैं, इनको 10 को गिरफ्तार कर लिया जाए और गिरफ्तार करके इनको मक्का ले जाकर के बेच दिया जाए और जो पैसा होगा 50-50 बांट लेंगे। उनका कबीला था, उनके आदमी थे 100-150, उन्होंने कहा ठीक है। सहाबा रात में आराम कर रहे थे, सुबह का वक्त था कि अचानक देखा कि 150 आदमियों ने खेमा घेर लिया। अब ये जब अच्छा इनके हवास भागता होगा सहाबा की, ये क्या मामला है? अब जब इन्होंने देखा कि तो सामने आ गए हैं और ये लड़ाई के पूरे असलहा देते हैं, अच्छा अब ये जब तबलीग करने जा रहा है तो असलहा लेकर उतना तो नहीं जाएगा, अपना रवायती असलहा जो उनकी एक तलवार हुआ करती थी वो लेकर के वो गए। बहरहाल वो 10 में जो है उन्होंने असलहा संभाल लिया, उन्होंने कहा जो भी होगा देखा जाएगा, ऐसे तो सरेंडर नहीं होना है। अच्छा ये 150 होने के बावजूद भी वो 10 आदमी जब मर्दानगी के साथ मैदान में उतर आए तो ये 150 कांपने लगे। उन्होंने कहा देखो हम लोग आपसे जंग करने नहीं आए, हम आए हैं, हम तुमको गिरफ्तार करके मक्का भेजना चाहते हैं, वहां भेज देंगे, हम तुम्हारी जान के जिम्मेदार नहीं है, वो लोग जो चाहे करें, हमसे आप जंग नहीं करें। तो इनके जो सरदार थे हजरत मुर्शिद को 10 लिस्ट पर लीडर बनाया था, उन्होंने कहा देखो एक बात बता दें, ना तो हम अपने आप को सरेंडर करेंगे और ना हम अपने आप को मक्के वालों के हवाले करेंगे, दो है दो दो हाथ हो जाए। बहरहाल इन लोगों ने जंग शुरू कर दी। अच्छा अब इन लोगों ने क्या किया, इनके पास तीर नहीं थी,
अब तलवार से लड़ाई तो उस वक्त हो सकती है जब फेस टू फेस बंदा आवे। अच्छा, अब इनका कबीला है, इनका सारा मामला है, इनकी रसद मौजूद है, इन्होंने दूर जाकर के वहां से तीर बरसाना शुरू कर दिया। इसमें तीन सहाबी बेचारे शहीद हो गए। अब जब करीब आवे तो वो अपने जौहर दिखलावे, करीब कोई बंदा आ ही नहीं रहा, वो तो दूर से बैठे हुए तीर चढ़ा रहा, चारों तरफ से तीर आ रहा। अच्छा, खुला मैदान है, कोई बिल्डिंग नहीं है कि आप उसकी आड़ ले ले, कुछ नहीं, जो तीर आ रही है ना, इनके पास ढाल है तीर को रोकने का, सिर्फ तलवार तलवार है, तलवार बेचारी क्या करे। तीन जो है वो शहीद हो गए, तीन जो है वो सरेंडर हो गए। एक इसमें हजरत खुबैब है और एक हजरत जैद है और एक अब्दुल्ला बिन तारिक है। इनको तीनों को इन्होंने अब पकड़ लिया। उन्होंने कहा, देखो हम पहले भी बता चुके हैं कि हम तुमको कत्ल नहीं करेंगे, हम तुमको बेचेंगे। बहरहाल इनको तीनों को इन्होंने बांध दिया, लेकर के चले। रास्ते में अब्दुल्ला बिन तारिक जो थे, कहीं से इनका जो हाथ था वो गांठ खुल गई। जब गांठ इनके रात में खुल गई ना, रात था या कोई वक्त था, तो इन्होंने क्या किया कि फिर तलवार संभाल ली। अच्छा, अब ये लोग भी जो थे ना, वो 150 के बजाय 150 तो लेके जा नहीं रहे थे, अब तो आदमी कम हो गए कि हम तो पकड़ लिए हैं, तीनों को अरेस्ट कर लिए हैं, तो फिर भी 20-25 आदमी इनके साथ मक्का जा रहे हैं। बहरहाल अब्दुल्ला बिन तारिक ने तलवार संभाल ली। बाद रवायतों में आता है कि जंग हुई, एक दो को उन्होंने मारा, बहरहाल ये भी बेचारे शहीद हो गए, अब्दुल्ला बिन तारिक रज़ी अल्लाह तआला। दो आदमी बचे, हजरत खुबैब और हजरत ज़ैद। इन दोनों को ले जा करके इन्होंने मक्के में बोली लगाई। हजरत खुबैब ने उकबा बिन हारिस इसके बाप को मारा था, लिहाजा उसने कहा कि जो कीमत बोलो हमको दे दो, हम इनको कत्ल करेंगे। उसने उनको खरीद दिया। हजरत ज़ैद ने एक दो को मारा था बदर में, उसके वारसा ने इनको खरीद लिया, और खरीद करके इन दोनों ने इनके कत्ल का प्लान बनाया। हजरत खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु को जिसने खरीदा, उसने कहा कि ये महीना जो है वो हरम का महीना है, लिहाजा मैं हरम के बाद तुमसे निपटूंगा और एक घर में ले जाकर एक कैद कर दूंगा। हजरत ज़ैद रजी अल्लाह तआला अन्हु इनको ले जा करके दूसरे दिन उसने क्या कर दिया, फांसी कर दी। तो हजरत ज़ैद रजी अल्लाह तआला अन्हु को तो ले जाकर के इन्होंने फांसी चढ़ा दिया। अभी तक अल्लाह के रसूल को इत्तला नहीं हुई इस पूरे वाकये की, इत्तला अल्लाह के रसूल को होनी, अल्लाह के रसूल मुतमईन है कि हमारे बंदे जो है वो तबलीग करने गए हैं। ये मक्का पहुंच गए। हजरत खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु को जिसके घर में कैद रखा गया था, बाद में वो बांदी वो लौंडी थी, वो बाद में मुसलमान हुई, तो उसने पूरे वाकये को जिक्र किया कि इनका खाना हमारे जिम्मे था, हम इनको खाना देते थे, हमने देखा कि खाना हम लेकर के पहुंचे तो देखा कि इनके हाथ में अंगूर का खोशा है और बड़े ताजे ताजे अंगूर खा रहे हैं। मैंने उनसे बड़ी हैरत में पड़ गई कि बंदा जंजीरों में जकड़ा हुआ है और ये बाहर भी निकल करके नहीं गया है और कहीं से अंगूर का सीजन भी मक्के में नहीं है, ये अंगूर कहां से है। ये अल्लाह ताला की जानिब से, जैसे मरियम अलैहिस्सलाम को परवरदिगार आलम जो है वो खिलाता था, ऐसे ही हजरत खुबैब को खिलाता था। बहरहाल खुबैब को जब इन्होंने फांसी पे चढ़ाया तो खुबैब रजी अल्लाह तआला उन्होंने कहा कि मुझे आप दो रकात नमाज पढ़ने की मोहलत दें। इन्होंने दो रकात पढ़ी। सुफियान, अबू सुफियान आए, उन्होंने कहा कि खुबैब से कहा कि तुम ये चाह रहे होगे कि इस वक्त हमारी जगह पे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लटक जाएं और हम बच जाएं। उन्होंने कहा, अबू सुफियान तुम्हें मालूम नहीं है हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी मोहब्बत करते हैं, हम इस बात को भी गवारा नहीं करते कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैर में कांटा चुभे और खुबैब बैठा रहे। हजरत अबू सुफियान कहते हैं बाद में जब मुसलमान हुए, कहते हैं कि जितना इश्क मैंने सहाबाए कराम को देखा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करते हुए, ऐसे हमने आशिके रसूल किसी को नहीं देखा। बहरहाल हज़रत खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु को जब फांसी पे चढ़ाने लगे तो इनके चेहरे पर कोई खौफ रास नहीं, इन्होंने अशआर पढ़े। कहा, परवरदिगार आलम,
इस बात की खुशी है कि मैं तेरे दीन के लिए जा रहा हूं, मुझे इस बात का कोई रंज नहीं है कि मुझे फांसी की सजा हो जाए। ये सारे मेरे लोग, अच्छा इन लोगों ने बाकायदा मेला बना रखा था, औरतें बच्चे सबको बुला करके एक बाकायदा मेले का दिन मुतय्यन किया था, हरम से निकलकर मीना के करीब में इनको फांसी दी गई। हजरत खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने दुआ की परवरदिगार आलम से कि अल्लाह इस पूरे वाकये की इत्तला अल्लाह के रसूल को पहुंचा दे। इन लोगों ने पहले हजरत खुबैब को लटकाया, लटकाने के बाद तीर चलाए, नेजा चलाया, बल्लम चलाया कि शायद ये पलट जाए, अभी कुछ बात आ जाए। खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु अपनी जगह पर रहे, लहूलुहान हो गए, बदनों के टुकड़े गिर गए। बहरहाल खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु शहीद हो गए। शहीद होने के बाद इनकी लाश को उन्होंने टांग दिया, उतरने नहीं दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब जिब्रील अलैहिस्सलाम ने इत्तला दी कि अल्लाह के रसूल ऐसा ऐसा वाकया हो गया है। सहाबा के हुजूर ने कहा कि मेरी दिली तमन्ना है कि खुबैब की लाश को किसी तरीके से हासिल किया जाए। तो एक सहाबी जमा मर्द थे, उन्होंने कहा रसूल आप मुझे इजाजत दें, जहां भी उन्होंने टांग रखा हम लेकर के आएंगे। अब आप अंदाजा करें हालात इतने खराब हैं, मक्के जाना है और जाकर के बॉडी लेकर के आना है, कोई छोटा मोटा काम तो है नहीं। खैर ये सहाबी पहुंचते हैं, बताते हैं कि 30 या 35 लोग इनकी बॉडी को की सिक्योरिटी कर रहे हैं और 40 दिन हो चुका है बॉडी लटके हुए। ये लोग रात के गफलत में थे, इन्होंने हजरत खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु को अपने घोड़े पर उनकी बॉडी को उतारा और लादा। दो सहाबी गए थे, लाद करके ये चले ही थे, थोड़ी ही देर दूर चले थे कि वो 30 लोगों के में से किसी की निगाह पड़ गई, देखा कि बंदा ही लापता है। जब उसने देखा बंदा लापता है, अब तो इनके हवास भागता होगा क्योंकि ये सब किराए के लोग थे। वो जिस बंदे ने इनको हजरत खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु को फांसी दी थी, वो किराए के बंदे रखा था कि इनकी बॉडी लटकती रहे। तो अब उसने हुआ कि साहब ये तो हमारे ऊपर आ जाएगी कि बॉडी गई कहां। हजरत खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु को घोड़े पर लेकर के निकले। बहरहाल पीछे से लोग आ गए और 10-20 किलोमीटर के बाद इन्होंने जाकर के इनको पकड़ लिया, सहाबी को। हजरत खुबैब की लाश को उन्होंने जमीन पर रख दिया। जब देखा कि लोग आ रहे हैं और नहीं बच पाएंगे, खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में ये भी एक जुमला है कि उन्होंने ये भी दुआ की थी कि अल्लाह जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दे देना और हमारे साथ कोई बुरा बर्ताव ना होने पाए। सहाबी कहते हैं अलविदा व निहाय में रवायत नकल है कि हमने जैसे ही बॉडी को जमीन पर रखा, जमीन शक हुई और हजरत खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु अंदर चले गए। जब तक वो लोग पहुंचे पहुंचे बॉडी है ही नहीं। अब उनका जो शक था वो खत्म हो गया कि ये बंदे लेकर बॉडी आए ही नहीं है। ये बंदे अगर बॉडी लेकर के आए हो, अच्छा अब उन्होंने सोचा अब भागना भी मुनासिब नहीं है, अब क्यों भागे हम, जो हमारे ऊपर शक है इनको कि बॉडी हम लेकर के जा रहे हैं, बॉडी तो है ही नहीं, जमीन एकदम बराबर। वहां पे लोग खड़े हो गए, वो आए बोले पूछे उछे, उन्होंने कहा देख लो कहा है, अब बॉडी कोई चीज कोई सुई तो है नहीं। और ये भी बयान करते हैं वो सहाबी कि जब मैं इनको हमने उतारा वहां रात में, तो बॉडी वैसे ही जर्रा बराबर का कोई तगैयुर नहीं। 40 दिन में तो ये आदमी सूख जाएगा या सड़ जाएगा, कहते हैं कि जर्रा बराबर का तो कोई भी तब्दीली उनके अंदर नहीं थी। बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस सहाबी ने आकर के बयान किया, अल्लाह के रसूल ऐसा ऐसा वाकया पेश आया और हजरत खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु को जमीन ने जो है वो अपने आप अंदर कर लिया और वो कुफ्फार के हाथ नहीं लगते। दोनों वजह थी, वो लग जाते तो इनकी खैरियत नहीं थी, जो बॉडी लेकर के जा रहे थे इनकी खैरियत नहीं थी। अच्छा और उन खुबैब रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ भी अल्लाह तआला ने जो है वो मामला फरमाया। इसी में एक सहाबी और भी शहीद किए गए हैं, आमिर बिन फुहैरा। ये आमिर बिन फुहैरा हजरत अबू बकर के गुलाम हैं। आपको मालूम है कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे सौर से मदीना के लिए निकले तो जो साथ में थे वो आमिर बिन फुहैरा। आमिर बिन फुहैरा भी जब मारे गए ना, तो आमिर बिन फुहैरा की भी लाश जो है वो क्या है आसमान पर उड़ गई और सारे कुफार ने देखा। बाद लोगों ने इस वाक्य को दूसरे वाक्य से भी जोड़ा है,
बहरहाल जहां भी आमिर बिन फुहैरा के साथ भी यही हुआ कि बॉडी किसी को हाथ नहीं लगी, क्योंकि आमिर बिन फुहैरा ने दुआ की थी कि परवरदिगार आलम कोई काफिर हमको टच नहीं कर रहा। तो आमिर बिन फुहैरा के साथ भी ऐसा एक वाक्य हुआ कि जिनकी बॉडी नहीं मिली। ये दूसरा खतरनाक वाक्य पेश आया। इसी दरमियान में अबू सुफियान ने मक्के में बैठ करके, ये दोनों कत्ल होने के बाद की बात है, सन 4 हिजरी का वाक्य है, कि अबू सुफियान ने जो है वो अपने लोगों से मशवरा किया कि यार एक ही बंदे का मामला है, अगर वो बंदा कोई ऐसा जमा मर्द खड़ा हो, क्योंकि उनके साथ कोई बॉडी नहीं है, मतलब बॉडी गार्ड कोई नहीं है मदीने में, बाजारों में घूमते हैं, मस्जिद में अकेले रहते हैं, घर में रहते हैं, कोई आदमी ऐसा एक भी हमारे पास मर्द तैयार नहीं है जो जाकर के अल्लाह के रसूल का काम तमाम कर दे। पूरी महफिल को उन्होंने खिताब किया, कोई हिम्मत नहीं की, खत्म हो गई महफिल, बर्खास्त हो गई। एक आदमी उसके बाद उठ करके गया, उसने कहा था मैं तैयार हूं, ये बताओ इनाम क्या दोगे। उन्होंने कहा जो तुम्हारा दिल चाहे। उन्होंने कहा देखो मेरे पास एक खंजर है जो बड़ा बारीक सा खंजर है। उसने मिसाल दी, चील के पर के मानिंद बारीक खंजर है, मैं जहां चाहूं उसको छुपाए रहूं पता भी नहीं चल सकता है। तो सुफियान ने कहा कि ठीक है आपको मैं वादा करता हूं। उन्होंने कहा देखो दो चीज है, एक तो इनाम चाहिए और दूसरे ये राज किसी को बताना नहीं है। उन्होंने कहा ठीक है। बहरहाल ये तेज रूट से मदीने के लिए रवाना हुआ, 5 दिन में यह मदीना पहुंच गया। पहुंच गया, पहुंचने के बाद ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसके पहले देखा नहीं था, ये बंजा जो बद्दू आया ना, ये बद्दू अल्लाह के रसूल को पहचानता नहीं था। नबी के दातल मस्जिद नबी में बैठे हुए थे, आकर के पूछता है कि इब्ने मुत्तलिब का बेटा कौन है, हुजूर के दादा का नाम लेकर के पूछता है कि मैं इब्ने मुत्तलिब। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि देखो अपने सहाबा से कहा, हजरत उसैद रज़ी अल्लाह तआला बगल खड़े थे कि ये आदमी का इरादा सही नहीं है। हुजूर ने फरमाया आना इब्ने मुत्तलिब, मैं हूं, क्या बात है। उन्होंने कहा मैं आपसे जरा करीब होकर के कुछ बात करना चाहता हूं। वो जब नबी के साथ करीब होने लगा ना, हजरत उसैद पीछे खड़े थे, उन्होंने इतने में जब वो करीब होने लगा ना तो उसकी चादर में हाथ डाल करके खंजर निकाल लिया। अब ये अल्लाह के इसका तो मकसद था हम करीब हों और उस वक्त खंजर से वार कर दे, कबल इसके कि ये अपने खंजर पर अपना हाथ, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने इशारा कर दिया था कि ये बंदा सही नहीं है, और इसकी भी इत्तला जिब्रील ने दी थी, इसकी भी इत्तला जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दी कि ये बंदा जो आया है इसका यह इरादा है। बहरहाल हजरत उसैद रजी अल्लाह तआला ने खंजर निकाल लिया। अच्छा, क्योंकि वार तो उसने किया नहीं था भाई, अरब की आदत थी खंजर लेके चलते थे, असलाह लेकर चलते थे, अल्लाह उन्होंने पकड़ लिया। कहा अल्लाह के रसूल बताया सही से बताओ, अगर तुम सही से ही बताओगे तो मैं तुमसे वादा करता हूं कि तुम्हारे साथ अच्छा मामला करूंगा, जितना तुम झूठ बोलोगे मामला उतना तुम्हारे साथ क्या है खराब होगा। ये सब इलाके में मालूम था कि अल्लाह के रसूल अपनी जबान के पक्के हैं। बहरहाल उसने कहा देखो मैं पूरी बात आपको बता देता हूं, ऐसी ऐसी बात मेरी अबू सुफियान से हुई, अबू सुफियान ने हमको इनाम देने का वादा किया, हम इस बुनियाद पर आ गए हैं और अब आपके जो चाहें आप फैसला करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको रात भर कैद करवा दिया, दूसरे दिन बुलाया और बुला करके कैद को छोड़ दो, माफ कर दो, उसको माफ कर दिया। बहरहाल वो इस्लाम को बोल गई है और उसने कहा कि अब मैं वापस नहीं जाऊंगा, मुझे कोई इनाम नहीं चाहिए, और एक अच्छा सच्चा मुसलमान बनी। ये भी अल्लाह को अल्लाह के रसूल को मालूम हो जाया करता था, बता दिया जाता था कि इस बंदे के साथ अगर आप ऐसा मामला करेंगे तो ये आपके लिए मुफीद होगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस गाइडेंस की बुनियाद पर क्या करते थे, अपने मामला को हल करते थे। ये तीसरा वाक्य हुआ इसी सन 4 हिजरी में। एक वाक्य और खतरनाक हुआ है, कहीं बयान करके फिर अपनी बात खत्म करें ताकि कल हम 5 हिजरी पर आ जाए। ये इस्लामी तारीख का बड़ा खतरनाक बड़ा भयानक वाकया। अबू बरा नाम का एक बंदा था, बड़ा होल्ड रखता था। ये अल्लाह के रसूल के पास आए और कहा अल्लाह के रसूल नज्द के लोग
जो अताइब का इलाका है, यहां के लोग जो है वो इस्लाम की तरफ रागिब है और ये बड़ा इलाका है, अगर आप इनके लिए कुछ अपने मुबल्लिगीन भेज दें तो ये दावत का काम करके वहां पर इस्लाम का बड़ा काम हो सकता है। अब अल्लाह के रसूल धोखा पे खा चुके थे 10 का, एक आम आदमी भी होता तो कान उसके खड़े हो जाएंगे। उसने कहा, तुम्हें के अंदाज में फरमाया कि धोखा ऐसा है कि नजद वालों पर हमको जो है वो भरोसा नहीं है और ऐसा ऐसा हम धोखा अभी खा चुके हैं, लिहाजा मैं नहीं भेजूंगा। उसने कहा, देखो आपको मालूम है कि मेरी शख्सियत क्या है उस इलाके में जिस इलाके से मैं आया हूं, मैं आपसे वादा करता हूं कि आपके इन 70 आदमी के साथ कुछ नहीं हो सकता, ये तबलीग करेंगे सिर्फ और सिर्फ। अल्लाह को मंजूर था, अल्लाह के रसूल ने कहा अच्छा ठीक है। हालांकि अभी 4-6 महीना भी नहीं गुजरा था वो 10 आदमी को के साथ जो मामला हुआ था, अल्लाह के रसूल ने, अब एक तो ऐसे मौके पर जब इस्लाम में अभी लोगों को उंगलियों पर गिना जा सकता है उसमें से ऐसे टॉप क्लास के 10 लोग तो वहां खत्म हो गए, ये 70 आदमी भी यकीनी बात है कि जिनको भेजा जा रहा है वो ऐसे ही लोग हैं जो दीन का काम कर सके दावत का। 70 लोगों को अल्लाह के रसूल ने इनको भेज दिया। भेजने के बाद इसमें जिस बंदे के पास भेजना था, आमिर बिन तुफैल उसका नाम था, वो असल सरदार था, अल्लाह के रसूल ने उसके नाम में खत लिखा। खत लिख करके कहा कि देखो आप लोग वहां से पहले दूर रहिएगा, ये खत हमारा उसके पास भेजिएगा।